यहाँ वाईफाई तो अनलिमिटेड नहीं है, लेकिन नेचर का प्यार और नदी का शोर फुल 5G स्पीड में है। जो शहर में रहता है उसको हॉर्न का आवाज़ सुनाई देता है, टी टी प्या प्या, और हमको सुनाई देता है पानी का आवाज़। ये सुनो दोस्तों, नदी का शोर फुल 5G स्पीड में चल रहा है। नेचर से जुड़े रहने के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें।